केवल मध्यप्रदेशर छिंदवाड़ा जिले में नकली कफ सिरप पी 11 जन शिशुंकर जीवन जाइए। शिशुंक मृत्यु होगा पर सरकार कार्यानुष्ठान ग्रहण करिसेंती। राज्य सरकार कोल्ड ड्रिफ नामक कफ सिरपर विक्रय और वितरण उपरे प्रतिबंधक लगाई। केवल मध्यप्रदेश नुहे तमिलनाडु सरकार मध्य समान पदक्षेप नहीं। छिंदवाड़ा जिलार किछि शिशु नागपुर कलर हॉस्पिटल रे भर्ती करा जायतिला। सेमानंक मध्यरु किछि शिशुंक मृत्यु होइतबा बेले अन्य किछि शिशु एबे भी चिकित्सित हेउछंती। डाक्तरखानार निर्देशक डाक्तर रितेश अग्रवाल कहिसंती जो मानंकु एठाकु रेफर करा जायतिला सेमानंक अवस्था गुरुतर रहितला। शिशु मानंक क्षेत्र में विशेष करी किडनी जनित समस्या देखा देइतिला। किडनी फुलिबा सह ज्वर भी थिला। किछि शिशुंकर 24 घंटा धरी परिश्रा हेउनथिला। बारंबार औषध देला पर मध्य शिशुंक स्वास्थ्य रे कौनसी परिवर्तन देखिबा को मिलु नथिला। आम सहित रही स्वास्थ्य विशेषज्ञ डॉक्टर शंकर रामचंदानी। डॉक्टर रामचंदानी आपण को स्वागत अर्गस न्यूज को। डॉक्टर रामचंदानी ये तीनोटी राज्य रे जो शिशु मृत्यु कथा आपण जानिछंती संभवतः केउ मेडिकल कारण गुड़िक रही आपण कौन भावती ये मेडिसिन रो टॉक्सिसिटी ओवरडोज कारणरू किंबा अधिक संक्रमण कारणरू किंबा अन्य कोनोसी कारण होई थाई पाए आपण कौन भावती? देखो प्रथम पर्यायर जहाँ पोस्टमार्टम बैटरी है किडनी बैटरी मृत्यु मुख्य कारण देखा किडनी आक्रांत है और समस्या भी मृत्यु है। तो किडनी बैटरी कर ब्लड सैंपल संगे संगे कफ सिरप सैंपल को सेंट्रल लेवल आरंभिक पर्यायर कौन कंटामिनेशन संभावना ना। प्रथम पर्यायर कह डाइएथिन ग्लाइकोल नामक गोटे सब्सटेंस टेस्ट एडल्ट्रेटेड जहाँ कि रोगीर मृत्यु विशेष छुआ मानकर कि परवर्त समय वर्तमान पर्यटन कौन प्रूफ एविडेंस आसी ना। द्वितीय नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ बायोलॉजी पुणे डाक्टर मैंने टेस्ट कले कौन काले कौन इन्फेक्शन होती तदंत कले कि कौन तथ्य मिल पारा नहीं। तो बर्तमान गोटे चीज मुझे कही कफ सिरप एसर 2023 और 2024 जो गाइडलाइन सेंट्रल आम जो आम डीजीएचएस डायरेक्टर जो गाइडलाइन प्रत्येक राज्य को दिया कहुला 5 वर्ष जो मैंने छुआ मैंने कम अच्छा कफ सिरप दिखाते नहीं। कारण क्लोज कम्बिनेशन ड्रग्स आम जो ड्रग सिरप नौ जो सिरप नौ कफ सिरप से क्लोसेंडामिन रोचे किसी कफ सिरप में कोडिन और डेक्सोमेथासोन रोचे। तो डेक्सोमेथासोन गोटे सब्सटेंस जोटा कि आम रेस्पिरेटरी आम जो श्वास नली को श्वास प्रक्रिया को धीमा करदिए कमे दिए रेस्पिरेटरी डिप्रेशन करती। तो से दृष्टि देखा गले जेहेतु मल्टीपल ड्रग्स नौ मल्टीपल ड्रग्स मैंने कफ सिरप गुड़ा नौ जेहेतु छुआ मान क्षेत्र में भाइराल मोस्ट ऑफ द अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन होती भाइराल भूताणु जनित बीजाणु जनित नुहति। तो से कौन एंटीबायोटिक आवश्यकता नहीं एवं कफ सिरप आवश्यकता नहीं। एक्सपर्ट सेल्फ लिमिटिंग आपे आपे भल हो जाए 3 से 5 दिन भर आपे भल हो जाए कि लोक मैंने अजतार डाक्तर बिना परामर्श एंटीबायोटिक सेवन कर कफ सिरप नौ कफ सिरप सपोज कफ सिरप डेक्सोमेथासोन कंपोजिशन रोचे आउ गोटे डेक्सोमेथासोन थी कंपोजिशन सेम कंपोजिशन 2टा कफ सिरप आ। तो से लोक कौन कफ कम काफ कमुनी सिरप नहीं जाती। तो ड्रग ओवरडोज जहाँ प्रारंभिक पर्याय जहाँ पड़ी कफ हो पारे। द्वितीय कथा कंटामिनेशन बर्तमान जेहतु सब सैंपल रिपोर्ट आसी ना तो ताहा गोटे तदंत परिश्रम रहा कि वो तो किसी कंटामिनेशन थिला कि एडल्ट्रेशन थिला कि डॉक्टर रामचंदानी जदियो कफ सिरप एबे छोट छोट पिला मानक पई प्रिस्क्राइब करबा पई बारण करा जायछि पूरा पूरी भाव रे किंतु वर्ष वर्ष धरी साधारण छोट पिला को ठंडा हैला मात्रे कफ सिरप व्यवहार करा जाय थाए पूरा पूरी भाव रे किंतु एबे जे कफ सिरप व्यवहार करा जायथिला एवं जो तीनोटी राज्य रे शिशुंकर मृत्यु घटना सामना को आसीछि एवं अनेक शिशु गुरुतर भाव में रहिछंती बोली जे खबर सामना को आसीछि सेही कफ सिरप रे थिला कोन सेही कंपनी क्यों कंटामिनेशन गुड़ाक क्यों मेडिकल कंपोजिशन अर्थात औषध कंपोनेंट गुड़ाक व्यवहार करथिला से कफ सिरप रे आपण पूरा पूरी भाव में बाबद अवगत अछंती कि खास करी क्यों कंटामिनेशन गुड़ाक मेडिसिन कंटामिनेशन गुड़ाक छुआंकर एभली परिस्थिति सृष्टि कर दिए शरीर रे? देखो प्रथम पर्यायर डाइएथिन ग्लाइकोल नाम गोटे सब्सटेंस माने सब्सटेंस लगा जे सब्सटेंस जो परामर्श बोली
किंतु परवर्ती समय जो आम लैबोरेटरी रिपोर्ट आसू से रिपोर्ट रे कौन सेमती एडल्ट्रेशन बात सूचना मिलना नहीं तो मुझे गोटे एक्सपर्ट एडवाइजरी दिया आई कफ सिरप को लेकिन हुए तो मुझे भावुँ कि तथ्य गुड़ाक आहरी अंडर मानने आम रिपोर्टिंग अंडर रिपोर्टिंग होती कारण आगे भी कहूँ कफ सिरप कौन आवश्यकता न था जेहतु भूताणु जनित रोग में कफ सिरप कौन एंटीबायोटिक आवश्यकता न था विशेष 2 वर्ष छोटे छुआ को देवार आवश्यकता नहीं आउ जहाँ प्रारंभिक बायोलोजी ओके कोंतु जद्यपि ओभरडोज तो निहाती आवश्यकता एते संख्या रे यदि छोटे छुआ मान मृत्यु घटी डेफिनेटली समस्त डॉक्टर रामचंदानी कौन आपन को लागुछि कि ये क्लिनिकल प्रैक्टिस रो पूरा पूरी त्रुटि अटे एवं जो भली भाव रे फॉर्मुलेशन रे किछि कोठी ना कोठी कम रहितिला मैन्युफैक्चरिंग रे कोठी ना कोठी त्रुटि रहिछि आपन को लागुछि कि त्रुटि तो डेफिनेटली कहू जे को माने जहाँ सूचना मिली कि से माने मेडिकल स्टोर जाइए निजे किणी आनी डॉक्टर प्रेस्क्राइब कर गोटे प्रथम पर्याय जदि वायरल इन्फेक्शन होती जदि प्रेस्क्राइब कर कौन इंडिकेशन थिला सेटा गोटे तदंत परिवेशन आसो द्वितीय कथा जदि से बिना डॉक्टर परामर्श से मेडिकल स्टोर आनी मेडिकल स्टोर केमी भाव में बिना प्रेस्क्रिप्शन औषध प्रदान करमती बहुत गुड़ा अच्छे तृतीयटा जब कंटामिनेशन होती बोले देखिए तदंत आहरी आवश्यकता अच्छी समस्त कफ किंतु डॉक्टर रामचंदानी एबे भी क्लियर होई नाही जे जेउ शिशु माने मृत्युवरण करिसंती किंबा गुरुतर भाव में असुस्थ अछंती ये कफ सिरप सेवन करबा कारणरू सेमानंकु डॉक्टर प्रेस्क्राइब करथिले कि सेमाने बिना प्रेस्क्रिप्शन रे मेडिसिन स्टोर रू कफ सिरप नहीं आसी तांको छुआंकु देइछंती ये कथा वर्तमान पर्यंत क्लियर होई नाही नहीं तो मुझे कहूँ ना क्लियर हवाटा बहुत आवश्यक आवश्यक कारण बिना प्रेस्क्रिप्शन कौन मेडिकल स्टोर बिक्री कर ना दूसरे जिनसा कफ सिरप एक्सपर्ट कोरेक्स कहते कोरेक्स बैन कर दूसरे जिनसा जदि भी यही सत्य असत्य वैज्ञानिक आधार में लैबोरेटरी प्रमाणित हम तेणु प्रथम पर्याय तो सरकार भल डिसीजन नहीं भल निष्पत्ति नहीं केंद्र सरकार समस्त कफ सिरप को उद्योग करने गोटे परामर्श देते यापर तदंत सरला गोटे सिद्धांत पहुंची हम प्रकृत में वास्तव में जो एक्सीडेंट मृत्यु घटी पक्ष रहस्य कौन अच्छी तापर आम गोटे पूरा कोर्ट को जीव मैटर तो डेफिनेटली कोर्ट को जीव तो कोर्ट में साइंटिफिक एविडेंस आधार में ही जहाँ भी किसी करा तो से दृष्टि सरकार समस्त साइंटिफिक एविडेंस को कलेक्शन करुँच जहाँ त्रुटि डेफिनेटली सरकार और स्वास्थ्य विभाग पदक्षेप देवे तो ये आशा सहित आम एति कह आप मध्यम वर्तमान कहूँ 2 वर्ष तक छोटे छुआ मान कौन कफ देवार आवश्यकता नहीं कारण मैक्सीम हूँ भूताणु जनित रोग तेणु से केवल एंटीबायोटिक नहीं करेंगे ज्वर हेल्ले पारासिटामोल नहीं करेंगे गरम पानी कुला करेंगे जहाँ गार्गलिंग कहूँ और स्टीम इन्जेक्शन करेंगे ता छड़ा अन्य कौन हनी सेवन करेंगे हनी आम जो मऊ से माने काश कमिवार संभावना थाए तो से सबको एडप्ट करने आवश्यकता रही रादर देन कफ सिरप देवार निश्चित भाव में जदि स्वास्थ्य विशेषज्ञ कथा कहवा कथा होची 2 वर्ष रु कम बयसर शिशु मानकु कफ सिरप दियंतु नाही आपण विभिन्न पारंपरिक पद्धति अवलंबन करि परिबे जेमति कि छुआंकु महु खाइबा पई दबा ये कथा मध्ये आपण गोटे अवलंबन करि परिबे किंतु बड़ कथा होची वर्तमान किभଳି भाबरे सेही छोटो छोटो शिशु मानकु कफ सिरप दिया जाइथिला डॉक्टर प्रेस्क्राइब करिथिले कि एवं जदि डॉक्टर प्रेस्क्राइब करि नथिले तेबे अभिभावक माने किभଳି भाबरे तांकु छुआ मानकु कफ सिरप देले ताहा सबुठारु बड़ प्रश्न से कथा सामना को आसीबा दरकार। बहुत बहुत धन्यवाद श्रीजुक्त रामचंदानी डॉक्टर रामचंदानी आम सहित उपस्थित रही स्वास्थ्य विशेषज्ञ आलोचना करुथिले सविशेष भाव में बाबत जदि आपंक आम भिडी भल लगा तेब आम चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करने को जमा भी भूलु नहीं।